हेलो फ्रेंड्स, आपका हमारी यूट्यूब चैनल आपका हेल्थ गुरु में स्वागत है। दोस्तों, आज हम बात करने वाले कफ की ट्रीटमेंट के बारे में। दोस्तों, यहाँ पर आपको मैं ऐसी ट्रीटमेंट बताने वाला हूँ कि जिनके जरिए आप कफ की ट्रीटमेंट घर बैठे ही कर पाओगे, बिना किसी खर्चे के, बिना किसी दवाई के और बिना किसी साइड इफेक्ट के। तो दोस्तों, यहाँ पर आपको मैं एक्यूप्रेशर पॉइंट से यह थेरापी बताने वाला हूँ। दोस्तों, पहले जान लेते हैं कि कफ एग्जैक्टली होता क्या है। दोस्तों, कफ हमारे शरीर का प्रोटेक्टिव मैकेनिज्म है कि जिनके जरिए हमारे फेफड़े में, हमारे लंग्स में जो भी टॉक्सिन्स जम गए उनको बाहर निकालने का एफर्ट शरीर करता है, जिससे शरीर को ज़्यादा नुकसान नहीं पहुंच पाए। इसलिए कफ जो प्रोसेस है वो हमारे लिए, हमारे शरीर के लिए अच्छी बात मानी जाती है। अगर कफ को हम स्टॉप कर देंगे तो जो भी कफ मटेरियल है वह हमारे फेफड़े में जम जाएगा और लंबे समय के बाद वह अलग अलग लंबी बीमारियां पैदा करता है, जैसे कि अस्थमा और अलग अलग जॉइंट्स पेन और बहुत सारी ऐसी बीमारियां पैदा करता है। इसलिए कफ अगर हो रहा है तो उनको रोकना नहीं है, पर यहाँ पर हमें हमारे फेफड़े को स्ट्रॉन्ग बनाना है ताकि वह कफ को इजीली बाहर निकाल पाए। हमारे शरीर में जो भी ठंडी बढ़ गई है उनको कम करना है, या तो फिर गर्मी बढ़ गई है उनको कम करना है, या तो फिर हमारे शरीर में जो भी ज़्यादा कफ बढ़ गया है वह ज़्यादा नहीं बने, वैसी प्रोसेस शुरू कर देनी है, वैसी ट्रीटमेंट करनी है। तो यहाँ पर हमें जो यहाँ पर मैं ट्रीटमेंट बताने वाला हूँ वह कफ को रोकने के लिए नहीं है, पर वह कफ को कैसे आप इजीली बाहर निकाल पाओगे और थोड़े दिनों के बाद वह कफ, आपका कफ की जो प्रोसेस है, आपका कफिंग हो रहा है वह बंद हो जाएगा। तो दोस्तों, यहाँ पर पहले जान लेते हैं कि कफ क्यों होता है। कफ के जो मेन 4 रीजन है वह इस तरीके के हैं। अगर शरीर में ज़्यादा ठंडी बढ़ गई है तो इनकी वजह से कफ होता है। अगर शरीर में ज़्यादा गर्मी बढ़ गई है तो इनकी वजह से होता है। अगर हमारे फेफड़े की जो ताकत होती है वह कम हो गई है, फेफड़े ड्राई हो गए, तो उनकी वजह से कफिंग होता है हमें। अगर हमारे शरीर में ज़्यादा कफ बन गया है, ज़्यादा टॉक्सिन जम गया है, तो उनकी वजह से भी हमें कफिंग होता है। तो यह मेन 4 रीज़न है जिनकी वजह से हमें कफिंग होता है। तो दोस्तों, यहाँ पर यह 4 अलग अलग जो रीज़न है जिनकी वजह से हमें कफिंग हो रहा है, तो उनके सिम्टम भी आप में अलग अलग दिखेंगे। तो उनके हिसाब से, जैसे आपके सिम्टम है उनके हिसाब से आपको पता चलेगा कि कौन से रीज़न की वजह से आपको कफिंग हो रहा है। तो पहले आपको अपने सिम्टम जान लेने हैं, फिर आपका कौन सा रीज़न है वह जान लेना है। इनके बाद आपको एक्यूप्रेशर पॉइंट के द्वारा इनकी ट्रीटमेंट करनी है। तो इसीलिए यहाँ पर हम अलग अलग रीज़न के लिए अलग अलग एक्यूप्रेशर पॉइंट्स आपको अलग अलग वीडियो में बताएंगे। तो दोस्तों, जो पहला रीज़न है कि अगर शरीर में कोल्ड ज़्यादा बढ़ गई है, शरीर में ठंडी ज़्यादा बढ़ गई है, तो उनके सिम्टम कुछ इस तरीके से होंगे। जैसे कि हमें फीवर आता है ठंडी के साथ, यानी कि शिवरिंग फीलिंग आती है, हमें ठंड लगती है, वैसा फीवर होता है। इनके बाद हमें कफिंग होता है, हमारे शरीर में बहुत ही ज़्यादा कफ जम जाता है, हमें हेडेक होता है, हमारे नाक बंद हो जाते हैं, हमें रनिंग नोज होता है। तो अगर ऐसे सिम्टम है तो आपको पता चल जाएगा कि आपको जो कफ हो रहा है वह ठंडी की वजह से हो रहा है, आपके शरीर में ठंडी ज़्यादा बढ़ गई है। अभी जो दूसरा रीज़न है वह है, अगर आपके शरीर में ज़्यादा गर्मी बढ़ गई है तो उनकी वजह से अगर आपको कफिंग हो रहा है तो उनके सिम्टम कुछ इस तरीके से होंगे। जैसे कि आपको फीवर भी होगा, पर फीवर में आपको ठंडी नहीं लगेगी, आपको शिवरिंग फीलिंग नहीं होगी। आपको इनके साथ ज़्यादा प्यास लगेगी, थ्रस्ट लगेगा। इनके साथ जो कफ में लिक्विड निकल रहा है वह बहुत ही गाढ़ा होगा और पस जैसा होगा। तो आपको पता चल जाएगा कि अगर आपको कफिंग हो रहा है तो वह हीट बढ़ने की वजह से हो रहा है। अभी जो तीसरा रीज़न है वह है, हमारे लंग की ड्राइनेस बढ़ गई है, हमारे लंग की कैपेसिटी कम हो गई है। तो इनके सिम्टम कुछ इस तरीके से होंगे। इसमें जो कफ निकलता है उसमें लिक्विड निकलेगा, वह बहुत ही कम मात्रा में निकलेगा लिक्विड। हमें फीवर होगा, पर फीवर हमें दोपहर के बाद ही आएगा। हमें जो स्पुटम निकलता है उसमें कभी कभी ब्लड भी आ सकता है। हमारा जो गला हो सूख जाता है और वह ड्राई हो जाता है। तो ऐसे अलग अलग सिम्टम अगर आपको हो रहे हैं तो आपको पता चल जाएगा कि आपकी फेफड़े की कैपेसिटी कम हो गई है, फेफड़े में ड्राइनेस आ गई है। अभी जो चौथा रीज़न है वह है, अगर आपके शरीर में ज़्यादा कफ जम गया है तो उनके सिम्टम कुछ इस तरीके से होंगे। पहला तो आपके कफ में जो स्पुटम निकलेगा वह बहुत ही ज़्यादा मात्रा में स्पुटम निकलेगा, आपकी भूख मर जाएगी,
आप में चुस्ती आने लगेगी, आप पूरा पूरा दिन आलस में रहोगे, लेजीनेस फील करोगे। और यह कफ नॉर्मली विंटर में होता है, तो आपको पता चल जाएगा जो आपको कफिंग हो रहा है वो आपके शरीर में ज्यादा कफ की मात्रा बढ़ने की वजह से हो रहा है। तो दोस्तों आपने देख लिया कि अलग अलग रीजन में अलग अलग सिम्टम आपको दिखेंगे, तो इनके हिसाब से आपको पहले अपना रीजन फाइंड आउट कर लेना है। फिर इनके बाद वह रीजन के हिसाब से यहाँ पर मैं आपको जो एक्यूप्रेशर पॉइंट्स बताने वाला हूँ वह पॉइंट के द्वारा आपको ट्रीटमेंट करनी है। तो आपका कफ थोड़े ही दिनों में पूरी तरीके से गायब हो जाएगा, लंग्स में जो भी एक्स्ट्रा कफ जम रहा है वह पूरा क्लियर हो जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पर हम अलग अलग वीडियो में यह एक्यूप्रेशर पॉइंट से जानेंगे अलग अलग रीजन के लिए। तो दोस्तों इस वीडियो में हम जानेंगे कि अगर हमारे शरीर में कफ का ज्यादा लेवल बढ़ गया है और इनकी वजह से हमें कफिंग हो रहा है, तो इनकी आप एक्यूप्रेशर थेरापी से किस तरीके से ट्रीटमेंट करने वाले हो, वो उनके कौन कौन से एक्यूप्रेशर पॉइंट है, उनका लोकेशन कौन सा है और यह एक्यूप्रेशर पॉइंट को आपको किस तरीके से दबाना है, वह प्रोसीजर हम इस वीडियो में जानेंगे। तो फिर जान लेते हैं। तो दोस्तों जो पहला एक्यूप्रेशर पॉइंट है वह हमें पैर में मिलेगा। अपने घुटने से पैर को सीधा कर देना है, फिर नी कैप से थोड़ा नीचे आपको इस तरीके से उभरी हुई प्रोमिनेंट हड्डी मिलेगी, तो यह हड्डी को आपको पकड़ लेना है। फिर जिस साइड का आप पैर ले रहे हो वह साइड के हाथ की 4 उंगली आपको रख देनी है, इस तरीके से रखनी है ताकि जो इंडेक्स फिंगर की टिप है वह हमारा जो उभरी हुई हड्डी है वहां पर रहे। इस तरीके से रखने से जहां पर हमारे लिटिल फिंगर की टिप आती है वह हमारा पहला एक्यूप्रेशर पॉइंट हो जाएगा। तो फिर से जान लेते हैं, हमारे घुटने को पहले पकड़ लेना है, घुटने का जो नी कैप होता है उसको पकड़ के इनसे नीचे आपको जाना है, वहां पर ऐसे प्रोमिनेंट हड्डी मिलेगी। यह हड्डी पर जिस साइड का पैर है वह साइड के हाथ की इंडेक्स फिंगर की टिप रखनी है, फिर 4 उंगली रख देनी है। तो जहां पर हमारे लिटिल फिंगर की टिप आएगी वह हमारा एक्यूप्रेशर पॉइंट हो जाएगा। दोस्तों अभी पॉइंट को हमें अच्छी तरीके से दबाना है, इनको एक्टिवेट कर लेना है। तो अंगूठे से आप सर्कुलर मोशन में इनको क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में आप 10 या तो 15 बार घुमाइए, फिर इनको पंपिंग करिए, 10 या तो 15 बार दबाइए छोड़िए, दबाइए छोड़िए, या तो फिर इनको 2 से 3 मिनट के लिए अच्छी तरीके से आप दबा के रखिए ताकि यह पॉइंट अच्छी तरीके से एक्टिवेट हो जाए। तो यह हो गया हमारा पहला एक्यूप्रेशर पॉइंट कफ के लिए। इनके बाद का जो दूसरा एक्यूप्रेशर पॉइंट है वह भी हमें पैर में ही मिलेगा। इनके लिए जो फुट की बाहर की सरफेस है वहां पर आपको इस तरीके से प्रोमिनेंट हड्डी मिलेगी जिनको मेलुलस बोला जाता है। तो यह जो प्रोमिनेंट हड्डी है इनका जो टीप वाला भाग है सबसे हाईएस्ट पॉइंट है, वह पॉइंट को आपको पकड़ लेना है। फिर वह पॉइंट से आपको 4 उंगली ऊपर जाना है, फिर यह पॉइंट से दूसरी बार आपको 4 उंगली ऊपर जाना है, फिर यह पॉइंट से आपको 3 उंगली ऊपर जाना है। तो इतनी हाइट पे हमें यह पॉइंट मिलेगा। तो यह हो गई हमारी हाइट। अभी कितना बाहर लेना है वह हम जान लेते हैं। तो इस तरीके से हमारा सीन बोन होता है जो बहुत ही इजीली आपको पता चल जाएगा। तो यह सीन बोन से आपको 2 उंगली बाहर और जो हमने हाइट ली थी वह हाइट पर, यह हो गया हमारा दूसरा एक्यूप्रेशर पॉइंट। इनको हमें इस तरीके से थंब से अच्छी तरीके से दबा लेना है, पंपिंग करना है 10 या तो 15 बार, फिर इनको रोटेट करना है सर्कुलर मोशन में। फिर से जान लेते हैं, फुट की जो बाहर की सरफेस है वहां पर इस तरीके से प्रोमिनेंट हड्डी होती है। इनका जो हाईएस्ट पॉइंट है टीप वाला पॉइंट, इससे आपको 4 उंगली ऊपर पहले जाना है, फिर यह पॉइंट से दूसरी बार आपको 4 उंगली ऊपर जाना है, फिर यह पॉइंट से आपको 3 उंगली ऊपर जाना है। इतनी हाइट आपको नोट कर लेनी है। अभी जो हमारा सीन बोन है, सबसे उभरा हुआ ब्लेड टाइप का जो हड्डी होता है, यह हड्डी से आपको 2 उंगली बाहर जाना है। तो हमारा यह होगा एक्यूप्रेशर पॉइंट। इनको हमें अच्छी तरीके से एक्टिवेट कर लेना है। इस तरीके से आप सर्कुलर मोशन में क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में 10 या तो 15 बार घुमाइए, फिर इनको आप पंपिंग करिए, 10 या तो 15 बार दबाइए छोड़िए, दबाइए छोड़िए, या तो फिर इनको 2 से 3 मिनट के लिए आप दबा के रखिए ताकि यह पॉइंट अच्छी तरीके से एक्टिवेट हो जाए। दोस्तों यह हो गया हमारा दूसरा एक्यूप्रेशर पॉइंट कफिंग के लिए। इनके बाद का जो तीसरा एक्यूप्रेशर पॉइंट है वह हमें हमारे टमी पे मिलेगा। टमी पर जो मिड लाइन होती है, मिड लाइन पे हमारा जो अम्बिलिकल है, नाभि बिंदु है, इनसे आपको 5 उंगली ऊपर जाना है मिड लाइन पर। तो यह हो गया हमारा तीसरा एक्यूप्रेशर पॉइंट। इनको हम मार्क कर लेते हैं।
दोस्तों फिर से जान लेते हैं, मिड लाइन पर नाभि बिंदु से 5 उंगली ऊपर आपको जाना है। तो यह हो गया हमारा तीसरा एक्यूप्रेशर पॉइंट। इनको भी हमें एक्टिवेट कर लेना है। इनको आप पंपिंग कर सकते हो 10 या तो 15 बार, दबाइए छोड़िए, दबाइए छोड़िए। फिर इनको आप सर्कुलर मोशन में क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में घुमाइए। फिर यह पॉइंट को आप 2 से 3 मिनट के लिए दबा के भी रख सकते हो। तो दोस्तों यह हो गया तीसरा पॉइंट। इनके बाद का जो चौथा एक्यूप्रेशर पॉइंट है वह हमारे बैक पर मिलेगा। हमारा जो थोरेसिक स्पाइन है यानी कि गर्दन के नीचे और हमारे कमर का ऊपर का स्पाइन है, एग्जैक्टली हमारे फेफड़े के पीछे का जो स्पाइन है, जिनको थोरेसिक स्पाइन बोला जाता है, यह स्पाइन से आपको 2 उंगली बाजू पर दोनों साइड पर पॉइंट मिलेंगे, एक्यूप्रेशर पॉइंट। तो यह पॉइंट को हमें दबाना है। तो यहाँ पर हम अगर खुद से दबा रहे हैं तो यहाँ पर हमें टेनिस बॉल का इस्तेमाल करना है। टेनिस बॉल से आप दोनों साइड के पॉइंट बारी बारी दबाना पड़ेगा। पर अगर दोनों साइड के पॉइंट साथ में दबाना, तो इस तरीके से 2 टेनिस बॉल को आप टेप से जोड़ दीजिए ताकि दोनों साइड के पॉइंट आप एक साथ ही दबा सकोगे। तो फिर जान लेते हैं किस तरीके से आपको पॉइंट को दबाना है। पहले सिंगल टेनिस बॉल से हम पॉइंट को दबाएंगे। तो जो हमारा फेफड़े के पीछे का थोरेसिक स्पाइन है वहां पर स्पाइन से 2 उंगली बाजू पर पहले टेनिस बॉल को एक साइड रख देना है। फिर इनके ऊपर हमारी बॉडी को रोल करना है। फिर दूसरी साइड स्पाइन से 2 उंगली बाजू पर रख के टेनिस बॉल के ऊपर बॉडी को रोल करना है। अभी हमें जो टूल बनाया था 2 टेनिस बॉल को टेप से जोड़ के, इनसे हम जान लेते हैं। तो इस तरीके से हमारे स्पाइन पर इस तरीके से जो टूल है इनको रखना है। फिर इनके ऊपर हमारी बॉडी को रोल करना है ताकि एक ही साथ हमारा जो थोरेसिक स्पाइन के सभी पॉइंट है वह एक ही साथ दब जाएंगे। तो दोस्तों यह सभी पॉइंट बहुत ही इफेक्टिव है क्योंकि यह पॉइंट डायरेक्ट हमारे लंग की एनर्जी को कंट्रोल करते हैं। तो यहाँ पर हमने जो सभी पॉइंट जाने, यह पॉइंट को अगर आप रेगुलर एक्यूप्रेशर दोगे तो थोड़े ही दिनों में, 2 या 3 दिनों में आपका कफिंग का जो प्रॉब्लम है वह चला जाएगा। अगर कफिंग आपको आपके शरीर में कफ ज़्यादा बढ़ने की वजह से हुआ है तो वह कफ आपका धीरे धीरे निकलने लगेगा, शरीर में से कफ का लेवल कम होने लगेगा। तो दोस्तों आशा रखता हूँ कि आपको मेरी यह इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी तो यह वीडियो को लाइक जरूर करिए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करिए ताकि सभी को फायदा मिल पाए। ऐसी अच्छी इन्फॉर्मेशन के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हो। थैंक यू फॉर वॉचिंग।